अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट आदिल और आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए एक और बहुत ही मशहूर कंपनी का कंप्रेसर जिसका दोस्तों मॉडल नंबर KCN 463HAG का मुकम्मल डेटा लेके आया हूं, जिसमें दोस्तों आपको बताया जाएगा इसके पावर वाट क्या हैं, इसके BTU क्या हैं, ये कितने एम्पेयर लेगा, इसके साथ कौन से साइज़ की रिले लगेगी, इसके वोल्टेज क्या होंगे, इसके साथ और लोड कौन सा लगेगा, इसकी HP क्या होगी, ये किन यूनिटों में इंस्टॉल किया जाएगा और इसके साथ किस साइज़ की कैबिनेट का यूज़ किया जाएगा। तो मुकम्मल डेटा दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, तो इसके लिए आपने वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है ताकि दोस्तों आपको हर चीज़ की क्लियरली समझ आ जाए। तो उससे पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप इस वीडियो पर पहली बार आ रहे हैं या चैनल पर न्यू हैं तो इस वीडियो के नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब लिखो मिलेगा, आपने उस पर क्लिक कर देना है और साथ दोस्तों बेल आइकन भी होगा, आपने उसको भी लाजमी से प्रेस कर देना है। इससे क्या होगा दोस्तों, मेरी जो भी दोस्तों न्यू वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका मॉडल नंबर KCN 463HAG। तो दोस्तों ये इसका मॉडल नंबर हो गया। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए गैस की, तो इसमें दोस्तों आप R134A गैस चार्ज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप इसमें कोई भी गैस चार्ज नहीं कर सकते। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए इसकी जो है कैपेसिटी की, तो वो दोस्तों ये हाई बैक प्रेशर का कंप्रेसर मतलब दोस्तों HBP। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए इसके वज़न की, इसकी वेट की, तो वो दोस्तों इसका बनता है 11.5 मतलब दोस्तों 11.5 इसका जो है वज़न बनता है। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए इसके पावर वाट की, तो वो दोस्तों इसके बनते हैं 615 इसके पावर वाट बनते हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी के होंगे। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए इसके BTU की, तो वो दोस्तों इसके बनते हैं 5252 इसके BTU बनते हैं। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए इसके HP की, इसकी हॉर्स पावर की, तो वो दोस्तों इसकी बनती है 12 मतलब दोस्तों आप इसको 12 HP का कंप्रेसर बोल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए इसके एम्पेयर की, मतलब दोस्तों ये कितना करंट लेगा, तो वो दोस्तों रनिंग हालत में आपका ये करंट लेगा 2.7 एम्पेयर। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए इसके LRA की, तो वो दोस्तों इसके बनते हैं 14। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अगर बात की जाए कंप्रेसर ऑयल की, तो वो दोस्तों आप इसमें चार्ज कर सकते हैं 380 cc इसमें आप ऑयल चार्ज कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको CC का नहीं पता तो इसके लिए आप मार्केट से एक बोतल लेके आएंगे जिसके ऊपर दोस्तों लिखा होता है 380 cc, 390, 400। तो उस बोतल में दोस्तों आप 380 जो है cc ऑयल डाल के आप कंप्रेसर में डाल सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए इसके वोल्टेज रेंज की, तो वो दोस्तों इसके बनते हैं 180 से 260 रेंज के इसके वोल्टेज बनते हैं मतलब दोस्तों 180 से 260 में कोई भी वोल्टेज आपके पास आ रहे हैं तो आप जो है इसमें इस कंप्रेसर को चला सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए इसके कूलिंग टाइप की, मतलब दोस्तों ये कंप्रेसर किस तरह ठंडा रहेगा, तो इसके लिए दोस्तों आपने फ़ैन का यूज़ लाजमी करना है ताकि दोस्तों आपको बाद में किसी किस्म की परेशानी ना हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए इसके मोटर टाइप की, तो वो दोस्तों इसका बनता है CSCR मतलब दोस्तों कैपेसिटर स्टार्ट कैपेसिटर रन। तो इसके साथ दोस्तों स्टार्टिंग और रनिंग कैपेसिटर दोनों का यूज़ किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए कैपेसिटर की, तो अगर आप इसके साथ दोस्तों स्टार्टिंग कैपेसिटर यूज़ करेंगे तो 100 तक MFD का कैपेसिटर होना चाहिए जो कि कंपनी आपको रिकमेंड कर रही है। उसके बाद दोस्तों अगर आप रनिंग कैपेसिटर इसके साथ यूज़ कर रहे हैं तो वो दोस्तों 15 UF का कैपेसिटर होना चाहिए। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए इसके रिले की, तो इसके साथ दोस्तों आप पोटेंशियल रिले का यूज़ करेंगे जिसका दोस्तों मॉडल है दोस्तों इसके मॉडल हैं तो इन मॉडल की दोस्तों आप इसके साथ जो है रिले यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए और लोड प्रोटेक्टर की, तो इसके साथ दोस्तों आप इस साइज़ का इस कोड का आप इसके साथ जो है वो लोड यूज़ कर सकते हैं जिसका दोस्तों मॉडल है K800072H3, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए वाटर कूलर की, अगर आप इसको वाटर कूलर में लगाने चाह रहे हो तो इसके दोस्तों 60 लीटर वाला वाटर कूलर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए चेस्ट टाइप बॉटल कूलर की, तो अगर आप इसको दोस्तों कूलर में लगाने जा रहे हैं तो इसके लिए 360 से 430 लीटर का जो बॉटल कूलर है वो होना चाहिए। इससे दोस्तों अगर आप बड़े में लगाएंगे तो इससे आपकी जो कूलिंग कैपेसिटी है वो कम पड़ जाएगी।
नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए विजी कूलर की, अगर आप इसको विजी कूलर में लगाने जा रहे हैं तो वो दोस्तों 9 केस वाला आप विजी कूलर यूज़ कर सकते हैं, जो कि 850 लीटर का होना चाहिए। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए इसके कैबलरी डाटा की, तो अगर आप दोस्तों इसको वाटर कूलर में लगाने जा रहे हैं तो इसके लिए तो दोस्तों जो इंचेस में साइज़ होगा 0.050 इंच और 5 फीट इसकी हाइट होगी और क्वांटिटी इसकी 2 होगी, मतलब 2 कैबलरियाँ इसके साथ आप यूज़ करेंगे। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए विजी कूलर में अगर आप इसको लगाने जा रहे हैं तो इसके दोस्तों जो इंचेस में साइज़ होगा वो 0.050 होगा और 8 फीट इसकी दोस्तों लंबाई होगी और क्वांटिटी इसमें 1 होगी। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात की जाए चेस्ट टाइप बॉटल कूलर की, अगर आप इसको लगाने जा रहे हैं तो इसमें दोस्तों जो कैबलरी का यूज़ होगा वो 0.050 होगी और 8 फीट इसकी लंबाई होगी और 1 क्वांटिटी इसकी होगी। तो ये था दोस्तों इस कंप्रेसर का, इस मॉडल का मुकम्मल डाटा जो कि मैंने आपके साथ शेयर किया। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।